आजा भाई, क्लिक कर दे। तो भाई ऐसे ऐसे भाई लोग रास्ते में मिलते हैं, अच्छा लगता है। ट्रैफिक थोड़ा कम है तो खींच रहा हूँ, बाद बाकी व्यू देखो भाई। वादियों में घूम रहे हैं हम लोग अभी। जय हरि नारायण प्रभु। भाई सुपर बाइक से कभी कोई बोर नहीं हो सकता है जो एक राइडर होगा। ये देखो भाई व्यू। एक मिनट भाई, व्यू दिखाने के लिए ही तो भाई मैं राइड कर रहा हूँ, और आप लोग व्यू नहीं देखो तो फिर मतलब क्या है। और मेरा ये थोड़ा मिरर का भी प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम नहीं मतलब सेट नहीं हुआ। ये देखो भाई व्यू देख रहे हो, और नीचे झील है। ओह क्या व्यू है भाई। ITBP भाई फोर्सेस की गाड़ी है। ये देखो भाई, यहाँ से व्यू देखो। बार मैं गोप्रो को ही देखता हूँ भाई, चालू है कि नहीं है। अरे वाह, क्या साउंड है भाई। चेक करो भाई साउंड, बवाल चीज है भाई। और उतनी ही बवाल इधर की कॉर्नर है। भाई साउंड कैसे कर रही है कमेंट जरूर करना। यहाँ से व्यू देखो भाई, यहाँ से व्यू देखो। नीचे से हम लोग आ रहे हैं, भारत सरकार। और आगे गांव है शायद, मुझे ऐसा लग रहा है। और चाचा वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। ओके और गाय माता भी रास्ते में है। मुझे तो लगा गुस्सा हुए, लेकिन नहीं।
गौर से देखते हैं भाई क्या है। ये प्रॉपर गांव है, मैं समझ गया। ये प्रॉपर मैं अल्मोड़ा के गांव में आया हूँ। अभी मैं जिधर रहता हूँ तो थोड़ा मतलब शहर टाइप की है, लेकिन ये प्रॉपर गांव है। एक मिनट, मेरे पैर में कुछ लग रहा है शायद। और लेस का लफड़ा है वो। बुम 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 बुम। एकदम शार्प कॉर्नर है भाई। अरे रे रे रे, ये रोड किधर से आ रही है भाई? ये व्यू देखो, जन्नत है भाई, जन्नत सच में। देखो भाई, ये गाड़ी ऐसी है ना कि ये बोलती है कि मेरे को भगाओ भगाओ, थ्रोटल छोड़ो मत, ऐसा ही इशारा करती है सच में। क्योंकि जब भी मैं थ्रोटल छोड़ता हूँ ना, गर करने लगती है। अरे भाई आगे देखो, नहीं तो तुम्हें देखने वाला कोई नहीं बचेगा। बुम बुम। भाई मेरा वीडियो हर एक दिन 3:09 पे ही आएगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना भाई। और आवाज़ अगर अच्छी लगे, रे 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 रे, अगर साउंड अच्छी लगे तो भाई लाइक करना ज़रूर। और यहाँ पे अमित भाई की एंट्री हो चुकी है। हमको वहाँ जाना था पीछे। तो तू आगे क्यों नहीं रहता है? हाँ चल। तो अमित का भी सीन ऐसा हुआ, इसने जाना है पीछे। मतलब मैं इस शहर में नया हूँ तो मुझे उतना रास्ता मालूम नहीं है। कोई डैम है उधर, कोसी भाई। कोसी डैम तो मेरे बिहार में भी है। डैम नहीं, ये कोसी नदी है। प्यार से